बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो आज का हमारा टॉपिक है हार्ट फिजियोलॉजी में कार्डियक साइकिल। और इसके अंदर होने वाले सारे इवेंट्स के बारे में हम आज स्टडी करेंगे। कार्डियक साइकिल। कार्डियक साइकिल का जो हमारे पास ड्यूरेशन है वो होता है 0.8 सेकेंड्स। मीन्स के अगर 1 मिनट में बात की जाए तो ये कितने होंगे, ऑलमोस्ट हमारे पास 72 पर मिनट। और एक कार्डियक साइकिल के कंप्लीट होने को हम क्या कहते हैं, 1 बीट। और एक कार्डियक साइकिल में हमारे पास 2 पार्ट होते हैं, एक सिस्टली और एक डायस्टली। ठीक है, एक सिस्टली और एक डायस्टली होता है हमारे पास। अब हमारे पास इनको हम डिवाइड करते हैं 2 पार्ट्स में, आर्टीरियल इवेंट्स में और वेंट्रिकुलर इवेंट्स में। ठीक है, एट्रियल इवेंट्स। अब एट्रियल इवेंट्स में हमारे पास हमने उधर स्टडी किया है कि कितने इवेंट्स होंगे, 2, एक सिस्टली का और एक डायस्टली का। तो सिस्टली का जब हम देखते हैं तो उसमें आता है हमारे पास आर्ट्रियल की कॉन्ट्रैक्शन, यानी कि एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट करते हैं दोनों। और ये हमारे पास ऑलमोस्ट 10% का ब्लड जो है ये ऐसे को पुश कराते हैं वेंट्रिकल्स के अंदर। फिर हमारे पास नेक्स्ट स्टेज आती है इसकी डायस्टली। उसमें क्या होते हैं, इनकी रिलैक्सेशन होती है, यानी कि फिल्ड विथ ब्लड, इनकी ब्लड की फिलिंग होती है। जबकि वेंट्रिकल इवेंट्स जो है वो इतने इजी नहीं है, वो थोड़े कॉम्प्लेक्स है। सबसे पहले जो सिस्टली है उसको हम स्टडी करेंगे। तो सिस्टली में सबसे पहला जो फेज है हमारे पास उसे हम कहते हैं आइसोवॉल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन। आइसोवॉल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन। फिर आते हैं हमारे पास रैपिड इजेक्शन फेज ऑफ वेंट्रिकल्स, देन स्लो इजेक्शन फेज ऑफ वेंट्रिकल्स। फिर नेक्स्ट जो हमारे पास स्टेज है इसकी वो है डायस्टली। डायस्टली में आते हैं हमारे पास आइसोवॉल्यूमेट्रिक रिलैक्सेशन, सबसे पहला स्टेज। फर्दर आइसोवॉल्यूमेट्रिक रिलैक्सेशन। फिर आते हैं हमारे पास रैपिड पैसिव वेंट्रिकल फिलिंग, देन स्लो पैसिव वेंट्रिकल फिलिंग। और फिर आते हैं हमारे पास लास्ट स्टेज इसकी रैपिड एक्टिव वेंट्रिकुलर फिलिंग। ठीक है, तो इस तरह से हमारे पास वेंट्रिकल इवेंट्स कंप्लीट होते हैं। हम थोड़ा इनकी डिटेल में जाते हैं। आइसोवॉल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन में इसका जो वॉल्यूम होता है वो सेम रहता है, मगर ये कॉन्ट्रैक्ट कर रहे होते हैं, कॉन्ट्रैक्शन होती है, मगर जो फाइब्रिल्स की जो लेंथ है वो सेम रहती है। ठीक है, यानी कि इनमें अंदर इसके अंदर वॉल्यूम चेंज नहीं होता है, वॉल्यूम कांस्टेंट रहता है, आइसो रहता है। ठीक है, रैपिड इजेक्शन फेज में ये ब्लड को इजेक्ट करा देते हैं, पुश करा देते हैं, मगर रैपिडली ब्लड इज पुश्ड रैपिडली। सिमिलरली इस फेज में ये ब्लड को पुश कराते हैं, मगर स्लोली पुश कराते हैं, स्लो पुश। आइसोवॉल्यूमेट्रिक रिलैक्सेशन में ये रिलैक्स होते हैं और इनका वॉल्यूम जो होता है वो कांस्टेंट रहता है। ठीक है, कांस्टेंट वॉल्यूम। रैपिड पैसिव वेंट्रिकुलर फिलिंग में क्या होता है कि ये फिल होते हैं ब्लड से, मगर आर्टरिया कॉन्ट्रैक्ट नहीं होते हैं। यहाँ पर भी जो फिलिंग है वो बगैर कॉन्ट्रैक्शन की हो रही है। यहाँ पर एक्टिव इसलिए है क्योंकि आर्टरिया जो है वो कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हैं, वो प्रेशर से ब्लड को फिल करा रहे हैं। ठीक है,
तो यहाँ पे क्या होगा हमारे पास आर्ट्रियल सिस्टली, और उसकी वजह से जो फीलिंग होगी उसको हम क्या कहेंगे, लेट वेंट्रिकुलर फीलिंग या रैपिड एक्टिव वेंट्रिकुलर फीलिंग। क्योंकि एक्टिव इसलिए क्योंकि यहाँ पर हमारे पास एनर्जी यानी कि वो पुश हो रहे हैं, कॉन्ट्रैक्ट हो रहे हैं, एनर्जी यूज कर रहे हैं। अब यहाँ पर हम कुछ और डिटेल्स पढ़ते हैं जो इनसे रिलेटेड होंगे और हमें आगे जाने में इसको आसानी होगी। वो है ब्लड प्रेशर। हम यहाँ पर लिखते हैं मैक्सिमम ब्लड प्रेशर, मिनिमम ब्लड प्रेशर। सबसे पहला लेफ्ट एट्रियम, राइट एट्रियम, लेफ्ट वेंट्रिकल, राइट वेंट्रिकल, aorta एंड pulmonary trunk। तो हमारे पास एक इस तरह का टेबल आ जाता है। अब देखिए जो हमारे पास लेफ्ट एट्रियम है, इसके अंदर मैक्सिमम प्रेशर जो होता है हमारे पास 7 to 8 mm ऑफ मर्करी तक जा सकता है। इसमें 0 से 2 की रेंज होती है। यहाँ पर भी सेम रेंज होती है, मगर जो राइट एट्रियम है उसका प्रेशर इससे कम है। ठीक है। सिमिलरली जो लेफ्ट वेंट्रिकल है उसका हमारे पास जाता है 120 mmHg तक, और जो हमारे पास उसका मिनिमम प्रेशर है वो है 5 mmHg मीन्स मर्करी। जो राइट वेंट्रिकल है इसका प्रेशर है 25 तक और मिनिमम 2 से 3। जो आउटा है हमारे पास उसका प्रेशर है 120 तक मैक्सिमम और मिनिमम 80 तक। पल्मोनरी ट्रंक का 25 मैक्सिमम है और मिनिमम 7-8 की रेंज में मौजूद होता है। अब इन ब्लड प्रेशर को इनके जो सर्टन एरियाज के जो प्रेशर है इसको पढ़ने का क्या मकसद है, इससे हम कार्डियक के जो वेंट्रिकुलर इवेंट्स है और आर्टेरियल इवेंट्स हैं उनको आसानी से स्टडी कर पाएंगे। इस वजह से इनकी स्टडी हमारे पास इंपॉर्टेंट है कि किस तरह से जो है ना ब्लड को आगे पंप करेंगे और कौन से जो है ना वाल्व ओपन होंगे और क्लोज होंगे। तो उनकी स्टडी के लिए, उनको बेहतर तरीके से समझने के लिए ज़रूरी है कि हम इन प्रेशर्स को याद रखें। तो सबसे पहला हमने फेज पढ़ा था आइसोवॉल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन का। अब लेट सपोज हमारे पास ब्लड आता है आर्ट्रियम से, किस चीज में नीचे आया, ब्लड वेंट्रिकल्स में। अब आर्ट्रियम्स के जो वाल हैं वो तभी ओपन होंगे जब उनका प्रेशर कितना होगा 7 to 8 या 5 to 6 की रेंज में, तो वो ओपन हो जाएंगे। ओपन हो जाएंगे तो ब्लड वेंट्रिकल्स में आ जाएगा। ब्लड वेंट्रिकल्स में आने के बाद ब्लड तब तक वेंट्रिकल्स में रहेगा जब तक वेंट्रिकल्स का प्रेशर 120 या फिर 25 ना हो जाए। जब वो 25 हो जाएगा तो पल्मोनरी ट्रंक में जो सेमी ल्यूनर वाल्व है वो ओपन हो जाएगा और ब्लड राइट वेंट्रिकल से पल्मोनरी ट्रंक में चला जाएगा। मगर तब तक वो कॉन्ट्रैक्ट की हालत में रहेगा, मगर उसका जो वॉल्यूम है वो कांस्टेंट ही रहेगा, चेंज नहीं होगा जब तक कि उसका प्रेशर 120 के इक्वल ना हो जाए, यानी कि आउटा के इक्वल ना हो जाए। जब वो आउटा के इक्वल हो जाएगा तो आउटिक वाल्व की जो ओपनिंग है वो शुरू हो जाएगी। जब आउटिक वाल्व ओपन हो जाएगा तो ब्लड वहां से रैपिडली इजेक्ट हो जाएगा। जब ब्लड वहां से रैपिडली इजेक्ट हो जाएगा तो ब्लड की तादाद कम होगी और प्रेशर भी कम होता जाएगा। उसके बाद आएगा हमारे पास स्लो इजेक्शन फेज। ठीक है। जब स्लो इजेक्शन फेज कंप्लीट होगा तो ऑलमोस्ट उसका ब्लड प्रेशर 80 से ड्रॉप कर जाएगा। जब 80 से ब्लड प्रेशर ड्रॉप कर जाएगा तो हमारे पास जो वाल्व थे आउटिक में सेमी ल्यूनर वाल्व वो क्लोज हो जाएंगे। अब वो क्लोज हो गए हैं। ठीक है। मगर ये क्लोज हो गए, इसकी मिनिमम कितनी हो गई 80, यानी कि लेफ्ट वेंट्रिकल में 80 से प्रेशर तो बिलो आ गया है, मगर अभी तक 5 की रेंज तक नहीं पहुंचा है। सिमिलरली एट्रियम में जो है ना ब्लड प्रेशर लेट सपोज जब तक वो 5 तक नहीं पहुंचता तब तक ये रिलैक्सेशन क्या कहलाएगी, आइसोवॉल्यूमेट्रिक रिलैक्सेशन। जो ही वो ब्लड जो उसके अंदर जो प्रेशर है वो 5 तक पहुंच जाएगा तो ये वाल्व ओपन हो जाएंगे और ब्लड जो है वो यहाँ पर पैसिवली फील होना शुरू हो जाएगा। पैसिवली इसलिए क्योंकि ब्लड वहां पर ग्रेविटी की वजह से ऑब्वियसली नीचे ही आना है, तो जो ही वाल्व ओपन होंगे तो ब्लड नीचे आएगा बगैर एट्रियम के कॉन्ट्रैक्शन की वजह से। सिमिलरली जब ब्लड कम हो जाएगा तो फिर स्लो पैसिव फीलिंग। स्लो पैसिव फीलिंग में वो ब्लड होता है ज्यादातर जो डायरेक्ट आ रहा होता है। ठीक है। वेना केवा से, इंफीरियर वेना केवा, सुपीरियर वेना केवा से, कोरोनरी साइनस से और दूसरी साइड में पल्मोनरी से। ठीक है। और फिर आता है जब आर्टरिया कॉन्ट्रैक्ट करेंगे। जब आर्टरिया कॉन्ट्रैक्ट करेंगे तो वो जो फीलिंग होगी उसको हम क्या कहेंगे, रैपिड एक्टिव वेंट्रिकुलर फीलिंग, यानी कि आर्टरिया सिस्टोल में आ गया है।
तो इसलिए ये टॉपिक हमारे पास इंपॉर्टेंट है इन चीज को स्टडी करने के लिए कि क्यों ये आइसोवॉल्यूमेट्रिक और क्यों ये आइसो रिलैक्सेशन। ठीक है, आइसोवॉल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन स्टेट कब थी? जब हमारे पास इसका प्रेशर इससे तो ज्यादा था, यानी कि आर्ट्रियम से ज्यादा था मगर अओर्टा से कम था, तो उसकी कॉन्ट्रैक्शन तब तक कोई फायदा नहीं दे रही थी जब तक वाल्व ओपन ना हो, यानी कि दोनों साइड पे वाल्व क्लोज है। सिमिलरली रिलैक्सेशन वाली क्या थी कि जिसमें वेंट्रिकल्स का प्रेशर अओर्टा के प्रेशर से तो कम था मगर इसके प्रेशर आर्ट्रियम के प्रेशर तक नहीं पहुंचता था, तो तब तक भी वाल्व क्लोज ही रहते थे और तब तक भी जो हमारे पास टोटल मूवमेंट है ब्लड की वो नल है, नलिफाइड है, क्योंकि वो आइसोवॉल्यूमेट्रिक है। कोई भी वाल्व ओपन नहीं है तो ब्लड फ्लो कैसे करेगा? ठीक है, तो इसलिए ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है इसके साथ रिलेट करने के लिए कि आइसोवॉल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन क्या चीज है, आइसोवॉल्यूमेट्रिक रिलैक्सेशन क्या चीज है, रैपिड इजेक्शन फेज क्या चीज है। अब हम स्टडी करते हैं ईसीजी के साथ इसको। ठीक है, ईसीजी, ईसीजी मीन इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम। ये हमें रीडिंग बताता है इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी ऑफ हार्ट के बारे में, मगर इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी ऑफ हार्ट हमने पीछे भी पढ़ लिया और कॉन्ट्रैक्शन भी, तो हम ये रिलेट कर सकते हैं कि कब जो है ना कंडक्शन सिस्टम कॉन्ट्रैक्शन काज करेगा। तो हम लेट सपोज यहाँ पर एक बनाते हैं इसका ग्राफ, ये मैंने इसका ग्राफ बना लिया। ठीक है, तो ये हमारे पास एक फेज एक वेव आ गई, फिर आती है हमारे पास एक और वेव कॉम्प्लेक्स, फिर आती है हमारे पास, और ये दोबारा से इस पॉइंट पे आ गई है। ठीक है, इनको हम कुछ इस तरह से डिवाइड करते हैं, इसे हम कहते हैं पी वेव, क्यू आर एस कॉम्प्लेक्स एंड टी वेव। तो ये हमारे पास नॉर्मल कंडीशन में एक ऐसी सिचुएशन होती है ईसीजी की। अब जो पी वेव, मैं इसके पोर्शन को डिवाइड कर लेता हूं। ठीक है, ये है हमारे पास फर्स्ट पोर्शन, सेकंड पोर्शन, थर्ड पोर्शन, फोर्थ पोर्शन, फिफ्थ पोर्शन एंड सिक्स्थ पोर्शन। ठीक है, मैंने इनको पोर्शंस में डिवाइड कर दिए। यहाँ मैं डिस्कस करता हूँ कि फर्स्ट पोर्शन में क्या होता है, सेकंड में क्या होता है और थर्ड में क्या होता है। तो फर्स्ट पोर्शन में हमारे पास क्या हो रहा है कि देखें वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट कर चुके हैं इसके बाद। ठीक है ना, यानी कि अभी तक आर्टरिया की कॉन्ट्रैक्शन स्टार्ट नहीं हुई है। तो यहाँ पर कौन सी फेज होगा हमारे पास, कौन सा फेज होगा? अभी हमने यहाँ पर स्टडी किया था ना, रैपिड पैसिव वेंट्रिकल फिलिंग होगी, और उसके साथ साथ तो ब्लड की तादाद थोड़ी सी कम हो जाएगी ब्लड की तादाद, तो क्या होगा हमारे पास? स्लो पैसिव वेंट्रिकुलर फिलिंग। 2 पे क्या होगा हमारे पास, जो सेकंड स्टेज है, उसके बाद क्या हो गया? आर्टरिया कॉन्ट्रैक्ट हो गई। ये हम शो कर रहे हैं हमारे पास आर्टरियल सिस्टली को। ठीक है, इसके फौरन बाद से जो ही कंडक्शन सिस्टम सीधा जो है ना कॉन्ट्रैक्शन होती है, बिल्कुल उस स्टेज पे नहीं, तो थोड़ा उससे बाद में होता है। ठीक है, तो ये उसके बाद क्या स्टेज स्टार्ट हो जाएगी हमारे पास? रैपिड एक्टिव वेंट्रिकुलर फिलिंग हो जाएगी। ठीक है, इसके बिल्कुल ही बाद, ठीक है, इसके बिल्कुल साइमल्टेनियसली नहीं होता, इसके बाद होता है। ठीक है, कंडक्शन सिस्टम के बाद कंडक्शन सिस्टम वर्क करता है। सिमिलरली जो हमारे पास थर्ड पॉइंट है, यानी कि ये वाला, यहाँ पे हमारे पास क्या हो रहा है? अभी तक जो कॉन्ट्रैक्शन है वो होने लगी, कंप्लीट नहीं हुई। इसके बाद अब वेंट्रिकल जो है ना वो कॉन्ट्रैक्ट करेंगे और एट्रिया रिलैक्स करेंगे। तो एट्रिया की रिलैक्सेशन और वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्शन दोनों एक ही वेव में नजर आती है हमारे पास। ठीक है, वो इसे या समझ ले कि वो इसके इफेक्ट को रिसेसिव बना देती है। ठीक है ना, तो ये जो हमारे पास क्यू आर एस है, ये क्या शो कर रहा होता है हमारे पास? वेंट्रिकल्स की कॉन्ट्रैक्शन, यानी कि थर्ड स्टेज में आप ये समझ ले कि आप कॉन्ट्रैक्शन कंप्लीट होने वाली है। ठीक है, 2 इज एंडिंग, यानी कि स्टेज 2 जो है वो एंड होने वाला है। तो हमारे पास जो फोर्थ स्टेज है, यानी कि क्यू आर एस कम्प्लेक्स में, इसमें सबसे पहला पॉइंट क्या होगा हमारे पास? आइसो वॉल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन। ठीक है, यानी कि कॉन्ट्रैक्शन तो हो रही है मगर उसका वॉल्यूम चेंज नहीं हो रहा है। इसी के साथ साथ क्या होगा हमारे पास? जो ये कॉन्ट्रैक्शन कंप्लीट होगी, यानी कि फिफ्थ स्टेज जो है, इसमें क्या होगा? रैपिड इजेक्शन फेज ऑफ वेंट्रिकल, और रैपिड इजेक्शन फेज के बाद होगा हमारे पास स्लो इजेक्शन फेज ऑफ वेंट्रिकल, यानी कि इजेक्शन स्लोली स्टार्ट हो जाएगी। ठीक है, रैपिड इजेक्शन और फिर उसके बाद
स्लो इजेक्शन फेज। फिर आते हैं हमारे पास लास्ट 6 वाला, इसको हम कहते हैं आइसो वॉल्यूमेट्रिक रिलैक्सेशन, यानी कि टीवी में हमारे पास क्या कर रही है, क्या शो कर रही है, वेंट्रिकल्स की रिलैक्सेशन की, कैसे जो है ना वेंट्रिकल रिलैक्स हो गए हैं। तो वेंट्रिकल की रिलैक्सेशन हो गई, उसके बाद रिलैक्सेशन के बाद उसने क्या करना है, ये जो 6 है यहाँ से क्या स्टार्ट होना है, रैपिड पैसिव वेंट्रिकुलर फिलिंग, और इस तरह से ये साइकिल हमारे पास बार बार इस तरह चलता रहेगा। अब अगर प्रेशर को देखें तो देखिए जो रैपिड पैसिव वेंट्रिकुलर फिलिंग है, इसके अंदर अओर्टा का क्या प्रेशर है कि आर्टरी, अब ब्लड प्रेशर कहाँ, ब्लड जो है वो कहाँ से आ रहा है, एट्रिया से वेंट्रिकल्स में आ रहा है। तो एट्रिया का प्रेशर क्या है हमारे पास, ओपन है गेट, तो इसका मतलब है 7 to 8 तक प्रेशर मौजूद है एट्रिया का, और राइट का 5 to 6 है। जो इसकी फीलिंग हो गई वेंट्रिकल्स की, तो ये गेट्स क्लोज हो जाएंगे, मीन्स के मिनिमम तक पहुंच गए 0 to 2। अब आर्टरिया की कॉन्ट्रैक्शन स्टार्ट हो रही है, वेंट्रिकल्स की कॉन्ट्रैक्शन अभी स्टार्ट हो रही है, आर्टरिया की खत्म हो गई, ठीक है। तो इंट्रा आइसोवॉल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन स्टार्ट हो रही है। आइसोवॉल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन में क्या होगा कि इसका जो ब्लड प्रेशर है वेंट्रिकल्स का, वो 120 और 5 की रेंज में होगा, यानी कि 5 से ज्यादा होगा और 20 से कम होगा। जब रैपिड इजेक्शन फेज हो गया और स्लो इजेक्शन फेज, दोनों में क्या होगा, हमारे पास का ब्लड जो उसका जो प्रेशर है वो कितना होगा, 120 mm ऑफ Hg वेंट्रिकल्स का। और फिर हमारे पास रिलैक्सेशन में फिर भी आइसोवॉल्यूमेट्रिक है, तो उसका जो रेंज है वो क्या होगा, 120 से 5 के दरमियान, ठीक है, यानी कि 80 से कम हो चुका होगा, 80 से 5 के दरमियान। तो मैं इधर साथ लिख देता हूँ, तो ये अओर्टा का इधर, ठीक है, इधर वेंट्रिकल्स का। अब देखें अओर्टा का मैक्सिमम प्रेशर अचीव हो चुका होगा, ठीक है, यानी कि मैं दोनों को लिख रहा हूं तो 5 to 8 लिखूंगा, ठीक है। यहां पर भी सेम ही है, वेंट्रिकल्स में फिलिंग हो रही है तो वेंट्रिकल्स का मिनिमम लिखूंगा। मिनिमम क्या है वेंट्रिकल्स का, अब मैंने दोनों रेंज लिखनी है ना, राइट लेफ्ट के बारे में लिख रहा है तो 2 to 5 लिखूंगा, ठीक है। सिमिलरली यहाँ पर भी फीलिंग ही हो रही है अभी तक। अब कॉन्ट्रैक्शन स्टार्ट हो गई, जो ही आर्टरी इसकी वेंट्रिकल की कॉन्ट्रैक्शन स्टार्ट होगी तो वेंट्रिकल का रेंज क्या होगा, मिनिमम से लेकर मैक्सिमम तक, मगर पहुंचेगा नहीं, ठीक है ना। अब मिनिमम क्या है 2, दोनों का लिख रहा हूँ, राइट और लेफ्ट का। कहाँ तक, लेट सपोज 119 तक है। ये कौन से के लिए, आइसोवॉल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन के लिए। और वो कितना, वो मिनिमम अचीव कर चुके हैं, यानी कि लेस देन 2। तो लेस देन 2 है, तो इसका मतलब वो वाल्व भी क्लोज है और ये वाल्व भी क्लोज है, क्यों, क्योंकि ये 120 तक नहीं पहुंचा। रैपिड इजेक्शन फेज में इसका क्या हो जाता है 120, और वो सिमिलरली सेम ही है हमारे पास अभी भी, लेस देन 2 है। आइसोवॉल्यूमेट्रिक रिलैक्सेशन में क्या होता है कि इसका जो रेंज है मिनिमम से क्या है, मिनिमम से लेकर 79, ठीक है। क्यों 79, क्योंकि वो आउट हमारे पास क्लोज हो चुका है और ये भी हमारे पास उसके अंदर क्लोज हो चुका है राइट के अंदर, ठीक है। लेफ्ट और राइट हम दोनों को डिस्कस कर रहे हैं और रिलैक्सेशन हो रही है, यानी कि इसके बाद फीलिंग होगी। तो अभी तक इसका 2 ही है, ठीक है, 2 से कम ही है। जो ही इसकी ये वाला स्टेज होगा तो ये दोबारा से क्या हो जाएगा, ज्यादा हो जाएगा, 5 to 8 तक पहुंच जाएगा। तो ये हमारे पास इनके प्रेशर की चेंजेस थी। अब हम देखते हैं कि नेक्स्ट टॉपिक है हमारे पास इसी से रिलेटेड है, तो हम इसी के साथ स्टडी कर लेते हैं। वो है हमारे पास हार्ट साउंड्स। हार्ट साउंड्स, अब जो हमारे पास हार्ट साउंड्स हैं ये 4 टाइप्स की हैं, 3 फिजियोलॉजिकल और 4th जो है वो पैथोलॉजिकल है। इसको हम नेम देते हैं S1, S2, S3 एंड S4। अब जो S1 है हमारे पास वो कब होगी हमारे पास, जब वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करेंगे, यानी कि यहाँ पे होगी, ठीक है, वेंट्रिकल्स की कॉन्ट्रैक्शन के बाद, कॉन्ट्रैक्शन के वक्त, ठीक है। कॉन्ट्रैक्शन जब ये होगी वेंट्रिकल्स की, वेंट्रिकल कब कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, जब हमारे पास ये वाल्व कंप्लीटली ओपन हो चुके हों, ठीक है, आयोर्टिक वाल्व। और ये वाल्व जब ओपन होंगे तो कौन से वाल्व क्लोज होंगे, बाइकस्पिड एंड ट्राइकस्पिड। तो इधर हम लिखेंगे कि कस्पिड वाल्व के क्लोज होने से और जो S2 है हमारे पास वो, उसको हम क्या कहते हैं, डायस्टली,
ठीक है, ये सिस्टोलिक साउंड है और एक ये भी डायस्टोलिक है और ये भी डायस्टोलिक है। ठीक है, अच्छा सिस्टोलिक, अब डायस्टोलिक है। डायस्टोलिक हमारे पास कब है, वेंट्रिकल्स हमारे पास कब रिलैक्स हो रहे हैं, यहाँ पे। तो यहाँ पे हमारे पास कौन सा साउंड सुनाई देगा, S2। और जब ये रिलैक्स होंगे तो कौन से वाल्व क्लोज होंगे, सेमील्यूनर वाल्व। ठीक है, तो मैं इधर लिख लेता हूं सेमी ल्यूनर वाल्व्स की क्लोजिंग। तो ये हमारे पास इसका नेक्स्ट स्टेज आ गया कि सेमी ल्यूनर वाल्व क्लोज हो चुके हैं। अब आते हैं हमारे पास S3। S3 हमारे पास था भी एथलेटिक्स कंडीशंस में होता है, या जब आप कोई एक्सरसाइज करते हो विगरस टाइप की जो आपको ज्यादा थका दे, तो उस स्टेज में हमारे पास ये आवाज सुनाई देती है। वैसे ये बहुत ही ज्यादा लो पिच होती है तो हम इसको सुन नहीं पाते। S3 हमारे पास कब होता है, जब हमारे पास वेंट्रिकल्स की फीलिंग होती है, यानी कि इस स्टेज में। ठीक है, तो ये भी डायस्टोलिक है क्योंकि रिलैक्सेशन स्टेज में है। और S4 जो है हमारे पास वो वेंट्रिकल्स के कंट्रैक्शन के पास होती है, मगर वो पैथोलॉजिकली है तो वो इतना जरूरी नहीं है। ठीक है, ये जो साउंड आ रही है किसी भी वाल्व की क्लोज की वजह से नहीं आ रहा, बल्कि फीलिंग की वजह से आ रहा है। ठीक है, फीलिंग ऑफ वेंट्रिकल्स, ब्लड इनके अंदर रश कर जाता है तेजी से और ये क्या कर देते हैं, एक साउंड प्रोड्यूस कर देते हैं जिसको हम क्या नेम देते हैं, S3। तो ये हमारे पास कंडीशन हो गए तीनों, ये फिजियोलॉजिकल है और ये पैथोलॉजिकल है। नेक्स्ट हम देखते हैं कि जो वेंट्रिकल जब कॉन्ट्रैक्ट हुए तो उन्होंने कुछ ब्लड बाहर फेंका, तो उस तरह के कुछ हमारे पास टर्मिनोलॉजीज हैं, तो हम इधर डिस्कस करते हैं। एक है हमारे पास एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम एंड सिस्टोलिक वॉल्यूम। इजेक्शन फ्रैक्शन, ठीक है, ये हमारे पास कुछ टर्मिनोलॉजीज है जिनको हम अभी डिस्कस करते हैं। एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम हमारे पास वो ब्लड का वॉल्यूम है जो एक डायस्टली यानी कि वेंट्रिकल्स की रिलैक्सेशन के बाद होता है, और इसकी नॉर्मल वैल्यू है 120, यानी कि 120 मिलीलीटर ऑफ ब्लड जो है आर्टरिया से वेंट्रिकल्स में आ जाता है। ये हम इसको हम कहते हैं एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम के डायस्टल के खत्म होने पर। सिमिलरली सिस्टोली के खत्म होने पर जो हमारे पास वेंट्रिकल्स में ब्लड रह जाता है वो होता है हमारे पास ऑलमोस्ट 50 मिलीलीटर तक। जो इजेक्शन फ्रैक्शन है ये हमारे पास वो फ्रैक्शन है या वो अमाउंट ऑफ ब्लड है जो कि वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट होने के बाद हार्ट से बाहर फेंक देते हैं, यानी कि ब्लड वेसल्स में फेंक देते हैं। तो ये हमारे पास होता है 70 मिलीलीटर, मगर ये डायरेक्ट 70 नहीं होता, इसके भी पार्ट्स होते हैं। दो पार्ट्स में हमने देखा है कि जो हमारे पास कॉन्ट्रैक्शन हो रही है वो दो पार्ट्स में हो रही है, एक रैपिड इजेक्शन, एक स्लो इजेक्शन। तो रैपिड इजेक्शन फेज ऑफ वेंट्रिकल एंड स्लो इजेक्शन फेज ऑफ वेंट्रिकल्स। तो जो रैपिड इजेक्शन फेज है उसमें हमारे पास ऑलमोस्ट 49 मिलीलीटर ब्लड जो है वो आर्टरीज के अंदर या ओटा के अंदर चला जाता है, जबकि जो रिमेनिंग 21 मिलीलीटर है वो स्लो इजेक्शन फेज में रिलीज होता है वेंट्रिकल से। तो ये हमारे पास टर्मिनोलॉजीज जरूरी थी इनको समझने के लिए कि वेंट्रिकल्स में क्या क्या मूवमेंट हमारे पास हो रही है। एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम वो वॉल्यूम जो डायस्टोली के बाद वेंट्रिकल्स में मौजूद है। एंड सिस्टोलिक वॉल्यूम वो वॉल्यूम जो सिस्टोली के बाद वेंट्रिकल्स में मौजूद है। इजेक्शन फ्रैक्शन वो वॉल्यूम वेंट्रिकल्स का जो उसने बाहर फेंक दिया है, यानी कि ब्लड के अंदर, ब्लड वेसल्स के अंदर जो उसने ट्रेवल कराती है। अब ये सारा जो फंक्शन है ये दो किस्म की नर्व्स की वजह से होता है, एक पैरासिम्पथेटिक और एक ऑब्वियसली सिंपैथेटिक। जो पैरासिम्पैथेटिक है ये कंडीशन हमारे पास रेस्ट के अंदर होती है, और सिंपैथेटिक जो है आपको पता है कि इमरजेंसी सिचुएशन में होती है। पैरासिम्पैथेटिक जो होती है ये ऑलमोस्ट हमारे पास वेगस नर्व की वजह से होती है, और जो सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम की है वो कार्डियक प्लेक्सस की वजह से होती है। कार्डियक प्लेक्सस बनता है हमारे पास अपर थोरेसिक एंड लोअर
सिफेलिक से, ठीक है, यानी कि सर्वाइकल, ठीक है। अपर थोरेसिक एंड लोअर सर्वाइकल, ये जो हमारे पास प्लेक्सस होता है इनसे बनता है सिंपैथेटिक, और पैरासिम्पैथेटिक उसको वैगस नर्व ही कंट्रोल कर रही होती है। तो ये सारी डिटेल थी हमारे पास। अब देखें जो ब्लड प्रेशर वेंट्रिकल्स को मिला था, कितना मिला था 120 का, और कम से कम कितना 80, तो 120/80 हमारे पास नॉर्मल ब्लड प्रेशर भी है, तो वो भी आपको यहाँ से मालूम हो जाता है। तो इसके साथ हमारे जो हार्ट की फिजियोलॉजी है वो कंप्लीट हो जाती है। इन सब में इनके पार्ट्स हमने कार्डियक साइकिल, ईसीजी, हार्ट साउंड्स और इनके नर्व स्टिमुलेशन पढ़ ली, ठीक है। नर्व स्टिमुलेशन, साथ ही आर्ट्रियल इवेंट्स एंड वेंट्रिकल इवेंट्स भी हमने रीड कर लिए, और हमने इसके वॉल्यूम्स भी स्टडी किए और डिस्कस किए कि किस तरह ये वॉल्यूम जो है वो चेंज हो रहे हैं, वेरी कर रहे हैं। तो ये थी हमारे पास हार्ट की कंप्लीट फिजियोलॉजी।